ये वीडियो एक ओवर स्पीड का वीडियो मेरे को सोशल मीडिया पे दिखा। मैं सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूं। वीडियो बहुत ही ख़तरनाक वीडियो है। इतना ज़्यादा ओवर स्पीड में गाड़ी आप ना चलाएं। आपके लिए बहुत ही ख़तरनाक हो सकता है ये इतना ओवर स्पीड में गाड़ी चलाना। ये लड़का, मुझे लगता है ये लड़के के दिमाग में पता नहीं क्या है, कितना ओवर कॉन्फिडेंस के साथ गाड़ी चला रहा है। उसके बगल में जो लड़का बैठा है वो ऑलरेडी उसको मना भी कर रहा है कि भाई बहुत ज़्यादा अभी स्पीड हो गया, इसको कम करो, रहने दो, हो गया जो भी है हो गया। भी रील्स बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, रील्स बनाने के चक्कर में इतना ज़्यादा ओवर स्पीड में गाड़ी नहीं चलाना चाहिए। अभी ये वीडियो के लास्ट में देखिए क्या होता है, पूरा गाड़ी क्रैश हो जाएगा। पता नहीं ये बचे हैं नहीं बचे हैं मालूम नहीं, लेकिन इस वीडियो से जो भी वीडियो को देखे उसको ये आगे फॉरवर्ड कीजिए ताकि लोगों को पता चले कि भाई हाँ, इतना ओवर स्पीड में गाड़ी नहीं चलाना चाहिए। देखिए क्या होता है इस वीडियो में। देखिए गई गाड़ी गई।